पटना में अभी युवा नेता के लिए लगे नारे, गूंजती रही आवाज, बिहार का सीएम कैसा हो, चिराग पासवान जैसा हो। आप देख रहे हैं जीएनसी न्यूज। आइए खबरों को विस्तार से जानते हैं। इन दिनों मुख्यमंत्री पद की दावेदारी की फहरिस्त लंबी होती जा रही है। कभी किसी पार्टी के वरीय नेता तो कभी समर्थक नए मुख्यमंत्री पद का ऐलान कर देते हैं। आजकल बिहार में युवा नेताओं में चिराग पासवान की गूंज चारों तरफ सुनाई पड़ रही है और समय समय पर चिराग पासवान महागठबंधन सरकार पर हमला भी करते रहते हैं। पासवान ने महागठबंधन की सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि बिहार में समाज को बांटने वाली सरकार है। यहाँ केवल दलित महादलित करके लोगों को बांटा गया। लालू प्रसाद और नीतीश कुमार ने 33 सालों में दलितों का उत्थान नहीं किया। इतना ही नहीं, कुछ लोगों ने साजिश रचकर हमारी पार्टी को तोड़ दिया। मेरे घर को खाली करवाया गया, पर मैं शेर का बेटा हूं, किसी से डरता नहीं हूं। बिहार की जनता आगामी चुनाव में जरूर जवाब देगी। दरअसल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हवाई राजनीतिक प्रेक्षकों की नज़र में बहुत पहले ही उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को अपनी कुर्सी देकर जा रहे थे। वह होना नहीं था, अभी हिलने की उम्मीद भी नहीं है। लोकसभा चुनाव 2024 के बाद 2025 में बिहार विधानसभा चुनाव होना है, लेकिन बिहार के मुख्य विपक्षी दल भारतीय जनता पार्टी में मुख्यमंत्री कुर्सी की फेंकी चल रही है। कुछ दिनों पहले केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने बिहार भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी को यह कुर्सी दी और अब सम्राट इसे राज्यसभा सांसद व पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी के नाम कर रहे हैं। ऐसे ही खबरों के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। खबर अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब एवं वीडियो को लाइक करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।